एक छोटी बच्ची दिन भर काम करती है और पापा आराम से सोते हैं। रुको, अभी पापा को सबक सिखाती हूँ। अरे बाप रे, क्या हो गया बेटा, तुमने ऐसा क्यों किया? उठो जल्दी से और ये कपड़े धो। ठीक है बेटा, मैं अभी धोता हूँ, तुम आराम करो। चलो ये सो रही है, इसकी 2000 की नोट चुरा के 10 की नोट रख देता हूँ। तो अच्छा, आप मेरे पैसे चुराते हो? ये लो बेटा, मुझे माफ कर दो। पैसे इधर लाओ, आज के बाद कभी चोरी मत करना। ये लो आपके 10 रुपए। यार पापा मुझे कोल्ड ड्रिंक पीने नहीं देते। चलो मैं चुपके से कोल्ड ड्रिंक पी लेती हूँ। कोल्ड ड्रिंक पीकर भाग जाऊंगी, पापा को पता नहीं चलेगा। रुक जाओ यार पापा ने देख लिया। चलो कल्टी मार लेती हूँ। मुझे दवाई नहीं पीनी, मुझे दवाई पसंद नहीं है। अरे बेटा, जल्दी से पी लो। मैं नहीं पीऊंगी। पापा बहुत हो गया, मैं इसे पिलाता हूँ। चल मुंह खोल, बहुत टाइम से नाटक कर रही थी।